बिल्कुल स्मूथ जाता है। ओके अभी इसको अच्छा रह এই রাস্তাটা আজকে এত ভিড়, আমি ব্লগটা শুরুই করতে পারলাম না। মানে যাচ্ছি আজকে, দেখো কিভাবে বেরোলাম ঘর থেকে। যাকে এখনই চলে আসবো, ওর বাবার খাওয়াটা নিয়ে যাচ্ছি। আর আবির চলে গেছে স্কুলে, তাই আমি নিয়ে যাচ্ছি। আর চেনা জানা একটা টোটো পেলাম না যে মানে দিয়ে দেবো যে খাবারটা, ওই জন্য আমাকেই নিয়ে যেতে হচ্ছে। ভাবলাম এখানে এলে মানে চেনা জানা টোটো পাবো। আর এত রোদ, মানে তাড়াহুড়ো করে বেরোতে গিয়ে ছাতাটাও নিতে ভুলে গেলাম। চলো চলেই আসি, খাবারটা দিয়ে আসি, পরে আবার কথা বলছি। চলে এলাম দিয়ে, আর এত রোদে আমার মাথা ব্যথা মনে কি এমন এমন করছে, মনে হচ্ছে আমি পড়েই যাব, এত রোদ। খাবারটা দিয়েই চলে এলাম, কারণ ও মানে না করেছিল যেতে, বলে না আসতে হবে না, জানে আমাকে মানে হাঁটতে হাঁটতে যেতে হবে, তাই বলছিল যে না লাগবে না বললে কি হয় বলো। ঘরে যাই, ঘরে অনেক কাপড় টাপড় মানে ভেজানো আছে, অনেক কাজ আছে, পরে কথা বলছি। তারপর চলে আসছি বাড়ি, আর বাড়ি অনেকক্ষণ হয় চলে আসছি। ফ্যানের নিচে এতক্ষণ বসেছিলাম, মুখটু মানে জ্বালা হচ্ছে, মুখ মানে রোদে যাওয়াতে না মুখটা জ্বালা হচ্ছে। আয়নার মুখটা দিস না লাল হয়ে গেছে, বাবা গেঞ্জিটা খোলো ভিজে গেছে। চল আয়নকে খাওয়াবো, এখন স্কুল থেকে আসলো এখনই, খাওয়াবো। আমিও খাইনি কিছু, আমিও একটু খাবো। এই যে একটুখানি শাক করলাম, এই যে একটুখানি এটা দিয়ে খাবো। চলো পরে আসছি, কাপড় আছে একটু আলাদা করবো, ধুয়ে পরে আসছি। তো আয়নকে খাওয়ানো কমপ্লিট, আর ওর বাবা চলে এলো, নিয়ে এসছে দেখো আনারস। তা ছোটো ছোটো আনারস নিয়ে এসছে, একদম পাকা পাকা। তা এই যে কোনো রকম করে কেটে নিলাম আনারসটা, কারণ মানে আনারসগুলো পাকা কিন্তু দেখো নষ্ট আনারসগুলো, মানে এটা তো একদমই নষ্ট, আরও দুটোর মধ্যে একটু একটু নষ্ট ছিল, যাকে কোনো রকম করে আমি কেটে নিয়েছি একটু একটু করে। চলো পরে আসছি। গুড ইভিনিং। সারাদিনে আর সময় হয়নি মোবাইলটা অন করার, প্রচণ্ড ব্যস্ত ছিলাম, প্রচণ্ড কাজের চাপ ছিল। দেখো আজকে দুবার চান করলাম, দুপুরে একদম সব পরিষ্কার করে একবার চান করলাম, একটু ঝাড়াঝাড়ি করলাম, আর এই এখন আবার চান করে এলাম। চুল এখনও ভেজা, একটু আগেই চান করে এলাম। চান করে এসে আগে কতক্ষণ রেস্ট করলাম, প্রচণ্ড হাঁপিয়ে গেলাম। তা রেস্ট করে এই উঠে সিঁদুর টিঁদুর লাগালাম, আর দেখো খাচ্ছি হলো চপ। দি ভাইয়ের বাবা এলো, চপ নিয়ে এলো, আলুর চপ, ওটা খাচ্ছি। কিন্তু শুধু আলু ঠাসা, অন্য আর কিছু নেই, মানে ভেজিটেবল বলে এটাকে, ঠিক আছে, ভেজিটেবল বলতে শুধু এটার মধ্যে আলুই দেয়, আর কি আর কোনো ভেজিটেবল খুঁজে পাবে না। আর কোনোগুলোর মধ্যে একটু গাজর টাজর থাকে, ওটা খেতে ভালো লাগে, এটার মধ্যে শুধু আলু দেওয়া। তো কদিন আগে একটা রিকোয়েস্ট ছিল ইয়াররিংস নিয়ে একটা ভিডিও দেওয়ার জন্য, ঠিক আছে, ঝুমকা। তো ভাবছি যে আজকে যেহেতু সারাদিনে আর কিছু শেয়ার করা হয়নি, তাই ভাবছি ওই ঝুমকাটা শেয়ার করি তোমাদের সঙ্গে আজকে, ঠিক আছে। দাঁড়াও এটা খেয়ে নিই, পরে আস ঝুমকা নিয়ে। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर न्यू ब्लॉग वीडियो। आज मतलब सुबह से ब्लॉग स्टार्ट किए थे, लेकिन ब्लॉग कंटिन्यू नहीं कर पाई, तो सोचा अभी जो रिक्वेस्ट थी कुछ दिनों पहले ना, ये इयररिंग्स झुमका पहन के एक वीडियो की रिक्वेस्ट थी, तो सोचा अभी बैठे बैठे वही बना लेती हूँ। और डेली ब्लॉग तो वैसे भी डेली ब्लॉग में मेरे चैनल पे व्यू तो है नहीं, तो मुझे काफ़ी दिनों से एक आईडी से मतलब ये कमेंट आ रहा है ना कि मैं स्नीजिंग वीडियो बनाऊँ, स्नीजिंग एंड नोज़ ब्लोइंग वीडियो बनाऊँ, उसमें मुझे काफ़ी सारे व्यूज़ मिलेंगे, वो मुझे पता है। लेकिन स्नीजिंग और नोज़ ब्लोइंग तो वीडियो तो मैं बनाऊँगी ही नहीं। हाँ, स्नीजिंग वीडियो बनाऊँगी,
आउटसाइड मतलब छत पे बनाऊंगी, लेकिन अभी नहीं हो रहा है, टाइम मिलेगा तो बनाऊंगी वो, लेकिन नोज़ ब्लोइंग वीडियो में नहीं बनाऊंगी। और सच में स्नीजिंग वीडियो में मेरे व्यूज़ आते हैं, चाहे मैं एक बार ही क्यों ना छींकूँ, मेरे स्नीजिंग वीडियो में व्यूज़ आते हैं, ये सही है। तो थैंक यू, मुझे सजेशन जो दिए ना वो गलत नहीं है, वो ठीक ही है, मेरे चैनल के लिए ठीक ही है, लेकिन मैं स्नीजिंग है मतलब नोज़ ब्लोइंग वीडियो में नहीं बनाऊंगी। पहले भी बहुत रिक्वेस्ट थे और पहले मेरा चैनल मोनेटाइज भी नहीं था, और ये अभी तो आज एक वीडियो देखी मैं, अभी जस्ट अभी मैंने एक वीडियो देखी, वो पकौड़ा खा रही थी ना तब, तो कि अभी ना जो ईटिंग चैनल है ना, जो खाने का शो बनाते हैं, इतना इतना खाना लेते हैं और वेस्ट करते हैं, मतलब कुछ निकलते हैं और कुछ वो तो दिखाते नहीं है, लेकिन पूरा तो नहीं खाते हैं, वेस्ट होता है ना, तो उस वजह से ना वो सारे चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। जितने भी मतलब ये फूडी चैनल है ना, तो आप खाना मतलब खा सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं, जैसे जगह तरह तरह के खाने मतलब टेस्ट बताना, कहाँ अच्छा खाना मिलता है, ये सारे वीडियो ठीक है, मतलब जहाँ पे खाने का अपमान नहीं होगा, वेस्ट नहीं होगा खाना, वो सारे वीडियो चलेगा। लेकिन जहाँ पे दिखेगा कि हाँ खाना बर्बाद हो रहा है, अपमान हो रहा है खाने का, तो ये यूट्यूब भी अभी मतलब काफ़ी सारे चैनल पे ना रिपोर्ट गए हैं। मैंने खुद काफ़ी सारे चैनल ऐसे देखे ना कि खाने को बर्बाद करते हैं, तो मुझे सच में बहुत दुख होता है कि ऐसे चैनल, और मतलब वीडियो पे आप सोचोगे नहीं कि वीडियो पे इतने सारे लाइक होते हैं, खाना बर्बाद कर रहे हैं, और उस वीडियो पे इतने सारे लाइक होते हैं, और चैनल भी मतलब लाखों में, मतलब 1-2 लाख नहीं, करीब 10 लाख के करीब मतलब सब्सक्राइबर है उनके, और उनके सारे वीडियो ऐसे ही है, मतलब खाना बर्बाद कर रहे हैं, फिर भी इतने सारे सब्सक्राइबर हैं। तो यूट्यूब मतलब ये पहली बार ये इतना अच्छा एक डिसीजन ले रहे हैं कि जितने भी ऐसे चैनल हैं जहाँ पे खाने की बर्बादी होती है, और जहाँ सेक्सुअल जो सारे वीडियो अभी चल रहे हैं ना यूट्यूब पे, काफ़ी सारे ऐसे चैनल हैं जहाँ पे मतलब सेक्स रिलेटेड वीडियो दिखाते हैं, तो ऐसे चैनल को मोनेटाइज नहीं होगा, मतलब ऐसे जितने भी सारे चैनल हैं ना, ये सारे चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। और अभी जो मतलब ऐसे जितने भी चैनल है मोनेटाइज किया हुआ है, वो सारे चैनल का मोनेटाइज ले लेंगे यूट्यूब, मतलब उसमें ऐड शो नहीं करेंगे, येलो डॉलर आ जाएगा, मतलब ऐसा है। अभी बस मैंने वीडियो देखे तो अच्छा है अपडेट तो इसलिए ना स्नो ब्लोइंग वीडियो तो मैं बनाऊंगी नहीं, पता नहीं क्या मेरा चैनल मेरा भी मोनेटाइज ले ले, क्या पता। अगर मेरे भी काफ़ी सारे ऐसे नोज़ ब्लोइंग वीडियो है तो नहीं, मैंने तो डिलीट कर दिए, 1-2 अभी पता नहीं है कि नहीं, 2 वीडियो तो मैंने डिलीट कर दिए थे, क्योंकि उसमें येलो डॉलर शो कर रहा था, तो क्या फ़ायदा रख के, तो मैंने डिलीट कर दिए। बहुत बात कर लिए बहुत सारे बातें कहते हैं, एक्चुअली सच में अपडेट जो है ना वो देख के सच में खुशी हुई। तो मैं यहाँ पे जूस पी रही थी। सारे ज्वेलरी लेके बैठे हैं, बिग झुमका ढूंढ रही हूँ, लेकिन बैठ तो गए हैं लेके, लेकिन यहाँ पे बिग झुमका है ही नहीं है, जैसे ये है, ये वाला है, तो सोच रही हूँ यही पहन लूँ। ये एक मिला है, और ये मेरा स्नीजिंग इससे मैंने बहुत स्नीजिंग किए हैं, और रुमाल नहीं है यहाँ पे, नहीं तो एक स्नीजिंग देखते हैं। थोड़ा सा लिए है बस खुशबू, असर नहीं है, बहुत पूरा 1 साल से ऊपर हो गया है ना, ये उतना असर है नहीं।
मैं कह रही थी असर नहीं है, थोड़ा सा है। ये मिला एक झुमका मुझे, दो अलग अलग, इधर से अलग इधर से अलग। और छीका नहीं जाएगा। अच्छा, अभी सामने से दिखाने की भी रिक्वेस्ट थी तो मैं सामने आके दिखा देती हूँ। तो सामने आके दिखाने का रिक्वेस्ट था ना, इसलिए मैं सामने आ गई और दिखा भी देती हूँ। ठीक है, ये रहा। बस ये ना काफ़ी पुराना है, मतलब बहुत इस्तेमाल किए इसका, ये मैंने बहुत पहने हैं, तो इसका कलर थोड़ा सा फेड हो गया है। ठीक है, इसको उतार देती हूँ। अब ये देख लो, ये तो अच्छा है सच में, ये मतलब साड़ी के साथ ना बहुत अच्छा फिट होता है ये। इसे भी उतार दिए। अब अच्छा, अब एक बार इसको पहन लेती हूँ, बस यहीं पे वीडियो एंड कर दूँगी। ठीक है, इसको थोड़ा सा पहन के दिखाती हूँ। ये जैसे नोज रिंग है ना वो, और ये पहनना थोड़ा सा दिक्कत है। ये हो गया। खुद से लगाना ये, चलो हो गया। इसे हुक आता है ना, हुक वाला, मतलब कह रहे थे ना कि हुक वाला वो झुमका पहन के दिखाओ, तो हुक वाला झुमका अभी मेरे पास है ही नहीं। मेरे पास सारे ऐसे ही है, हुक वाला तो है ही नहीं। और आज भी मैं सोच रही थी कि मैं जाऊं और ये करवा लूं, लेकिन घर के काम में मैं इतना उलझ गई कि कहाँ से कब, मतलब कैसे शाम हो गए तो पता ही नहीं चला। नहीं, कब जाऊंगी। बस हो गया, दिखा दिए। ओके, बिल्कुल स्मूथ जाता है। और कभी इसको अच्छा रहने देते हैं, एक तरफ से ढक लेते हैं और एक तरफ से इसको रहने देते हैं। शॉर्ट वीडियो बना लेती हूँ, पहन ही लिए हैं तो। ओके बाय, आज का वीडियो इतना ही। मिलता है किसी और वीडियो या ब्लॉग के साथ। ठीक है, आप सब अच्छे से रहना, खुश रहना और स्वस्थ रहना। और मेरे चैनल पर अगर कोई नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और मैं ज़्यादातर डेली ब्लॉग ही डालूँगी, चाहे व्यूज़ आए या ना आए। आज तो मैं ब्लॉग बना नहीं पाई सुबह से, और कल भी ब्लॉग नहीं बनाई। अभी आजकल ना थोड़ा सा काम ज़्यादा है, तो काम के चक्कर में ना ब्लॉग बनाना नहीं, मतलब बना ही नहीं पाती हूँ। तो क्योंकि मेरा तो मतलब कोई कैमरामैन है नहीं, तो मुझे ही लेना पड़ता है मोबाइल हाथ में, तो ऐसे करके ना काम नहीं होता। तो इस चक्कर में मतलब ब्लॉग नहीं बना पा रही हूँ। ठीक है, तो जैसे भी हो, मतलब 1-2 दिन बाद ही सही मैं ब्लॉग वो वीडियो को डालती रहूँगी। आप सब मेरे साथ देना। ठीक है, थैंक यू सो मच, गुड नाइट।